हेलो गाइस। इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे कि व्यू इंजन क्या होता है, व्हाट इज़ व्यू इंजन एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ व्यू इंजन एंड रेजर सिंटैक्स. So our first topic is view engine. What is view engine? So on a view, when we add a view to an action result view method, so we create view. So on that view, we use HTML and C# code. So as we know, but when we run program, on a view engine, so when we run program, view engine translate all data, including C# code, into HTML format. तो आपने देखा होगा कि व्यू में हम मतलब कोड लिखते तो उसमें HTML भी होता है, उसमें C# का कोड भी होता है. जैसे हम @ लगा के तो लूप भी लगाते हैं, @ करके जैसे कि हम डेट टाइम भी लिखते हैं और हम वेरिएबल्स भी डिक्लेयर कर रहे होते हैं. लेकिन जब हमारा प्रोग्राम रन होता है तो डिस्पाइट हमारे उस पेज के ऊपर C# का कोड लिखा होता है @ करके, बट हमारा जब पेज लोड होता है तो वहां पर हमें ऐसा कोई कोड नहीं दिखता @ करके, या C# का कोई कोड हमें प्रोजेक्ट नहीं होता. तो क्या होता है कि जैसे ही yes, let me explain from here. Because when we run program, view goes to view engine and converts all code to HTML format. तो वो क्या होता है कि जैसे ही हम कोई प्रोग्राम रन करते हैं तो जो व्यू लोड होना होता है वो व्यू इंजन के पास जाता है, और जो व्यू इंजन होता है वो सारा कोड HTML का तो ऑलरेडी HTML में होता है, लेकिन जो C# में भी लिखा होता है वो उसको ट्रांसलेट कर देता है HTML में. तो बेसिकली ये हमारा फंक्शन होता है व्यू इंजन का. और व्यू इंजन और ये काम करता है कि व्यू इंजन मैप्स एक्शन मेथड विद व्यू. तो व्यू इंजन हमारे एक्शन मेथड जो होते हैं, जैसे एक्शन रिजल्ट हमारा मेथड होता है, तो उसका जो रिलेटेड व्यू होता है वो उसके साथ उसको मैप करता है. और व्यू इंजन आल्सो यूज्ड फॉर HTML हेल्पर्स. सो ये एक अलग टॉपिक्स है, तो इसके बारे में मैं एक अलग व्लॉग क्रिएट करूँगा. But for now, the definition is there. View engine also used in strongly typed views. So ये strongly typed view के लिए भी यूज होता है. ये भी एक अलहदा सब्जेक्ट है, तो इसके ऊपर भी मैं एक व्लॉग बनाऊंगा. तो for now बस ये डेफिनेशन आप देख लें. तो इसके बाद हम आते हैं व्यू व्यू इंजन हमने पढ़ लिया. अब हम सुनते रहते रेजर व्यू इंजन. तो रेजर व्यू इंजन क्या है उसके बारे में हम देखते हैं. सो द व्यू इंजन इन ASP.NET is used to translate our views to HTML and then render them to the browser. जैसे कि मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, हमारा जैसे प्रोग्राम रन होता है वो व्यू का सारा कोड HTML में ट्रांसलेट करके ब्राउज़र के अंदर रेंडर कर देता है. बाय डिफ़ॉल्ट ASP.NET supports ASPX एंड रेजर व्यू इंजन. और नेक्स्ट देखते हैं हमारे लिए क्या है. नेक्स्ट है ASPX व्यू इंजन, आल्सो नोन एज वेब फॉर्म व्यू इंजन, which is used in MVC 1.0 and MVC 2.0 with extension of .aspx. सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है. जो हमारे पास थर्ड पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है वो है रेजर व्यू इंजन, which is introduced in MVC 3.0 and Grunt. तो MVC 3.0 से पहले हमारे पास जो था ASPX था, तो ASPX व्यू इंजन. लेकिन MVC 3.0 जब आया तो वो अपने साथ जो है रेजर व्यू इंजन लेके आया. तो इसकी फिर एक्सटेंशन भी
चेंज होगी हो गई. इट हैज एक्सटेंशन ऑफ .cs HTML. और there are many more third party view engines like Spark, NA, HTML, etc. तो ये हमारा जो है इंफॉर्मेशन होगी रेजर व्यू इंजन के हवाले से. इसके बाद है रेजर व्यू इंजन इज used to used to embed. एक्चुअली यहाँ पर टाइपो हो गया, मिस्टेक. सो रेजर व्यू इंजन इज यूज टू embed सर्वर साइड कोडिंग इनटू वेब पेज. तो जो हमारा रेजर व्यू इंजन है, जैसे मैंने आपको बताया कि वो @ साइन हो गए, लूप हो गए, वो व्यूज में नहीं दिखाता. तो वो सिंपली हमें जो डाटा साइड की लैंग्वेज होती है C#, वो उसे इम्बेड करके ट्रांसलेट करके व्यूज में दिखा देता है. तो ये हो गया. इसके बाद रेजर सिंटैक्स की डिटेल्स में आते हैं. जो रेजर सिंटैक्स nowadays we are using in our ASP.NET MVC application. तो रेजर सिंटैक्स स्टार्ट्स विद @साइन. तो ये @साइन के साथ स्टार्ट होता है और इसके दो सिंटैक्स होते हैं. इट हैज सिंगल लाइन सिंटैक्स. उसकी एक स्मॉल सी एग्जांपल मैंने यहाँ मेंशन की है. @डेट टाइम डॉट नाउ करके लिखेंगे तो हमें C# का कोड हम यूज़ करते हुए व्यू के अंदर टाइम दिखा सकेंगे, डेट दिखा सकेंगे. और ये सिंगल लाइन हो गया. और हमारा जो थर्ड ऑप्शन है, आल्सो इट हैज़, थर्ड जो पॉइंट है, आल्सो इट हैज़ मल्टी लाइन सिंटैक्स. तो अगर हमारा कोई कोड मल्टी लाइन पर कंसिस्ट करता होगा तो हम उसको ऐसे लिखेंगे @साइन करके, करली ब्रेसेस डाल देंगे और ये एक छोटा सा कोड मैंने प्रेजेंट कर दिया इधर. तो that's about it for today. So we will meet you in the next vlog. So please like and subscribe for the more videos. Thank you.